शेहेर की भीदभाद से थोड़ा दूर, एक छोते से पार्क का एक कोने में जूली और दिवेश एक दुसरे से तकराते हैं. जूली की हलकी मुस्कुरहत और दिवेश के शाम के अंधिरोन में चमक उनकी पहली मुलकात को खास बना देती है. उनकी बातेन, जो शुरूवत में अंजान थे, धीरे धीरे गेहरी और समझदार होती जाती हैं. दिन भार की दाओ धुआन से ठक कर, वे पार्क में एक बेंच पर बैथते हैं, जहां उनका पहला नजदीकी बढ़ता है, वे एक दुसरे के साथ अपने सपनों और कलपनाओं की बातीन करते हैं, और वहां से शुरू होती है उनकी सफार, जहां वे एक दुसरे के साथ छुपी हुई जगाहून को एकस्प्लोर करते हैं, छतीन ताले, हर मुहबत भरी पाल को, वे अपने प्यार को इजहार करते हैं, जब वे पार्क के एक कोने में, शाम की रोशनी में घूल मिल जाते हैं, उनका प्य बीच में खाड़ी एक सुन्दर सी फूलों की बगिया होती है, जिसमें अलग-अलग रंगों की फूलों की खुश्बू फाइली होती है, जूली और दिवेश वहान अपनी पहली डेट पर जाते हैं, वे फूलों की खुश्बू को महसूस करते हैं, जैसे उनका प्यार हर और भी गहरा हो रहा हो, उनकी पहली बारिश में बातीन और हलकी सी मुस्कुराहत, वे पल जो उनके बीच में एक प्यारा रिष्टा बनाते हैं, वो बगियन की हरे भरे वादियों में ऐसे लिपत जाते हैं, जैसे वो दोनों इस जागा का हिस्सा बन गए हो, और वो ही जा जहन उनकी मुलकात हुई थी, वहन उन्होंने अपने रिष्टे को यादगार बनाने का फैसला किया, वे पार्क में फिर से गए, जहां उन्होंने एक दूसरे को वादे किया था, कि यह जगा उनके लिए हमेशा खास रहेगी, शादी के दिन, पार्क में एक छोते से जहन को और भी गहराई दी, वे अपने रिष्टे को पर्क के वो कोने से जुदा नहीं होने दिया, जहान उनका प्यार फूलों की बगिया के साथ शुरू हुआ था, और उनकी शादी ने उनके इस खास जगा को उनके जहें में हमेशा के लिए अबाद कर दिया,